إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد قال الله تعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما محترم ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام, آدم علیہ السلام کی بیٹیاں, یہ سیریز لے کر آج میں پھر حاضر ہوں اور اس نشست میں آپ سب کا خیر مقدم کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی اس نشست کا موضوع وہی ہے جو پچھلے ایپیسوڈ میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا, عورت اور پردہ, جس موضوع کے تحت میں نے آپ کو بتایا تھا کہ گھر سے باہر کے ماحول میں جب ایک خاتون اپنی ضرورت سے جائے, چاہے وہ مسجد جانا ہو, مدرسے جانا ہو, اسکول جانا ہو, بازار جانا ہو, یا کسی رشتہ دار کے گھر اپنے محرم کے ساتھ جانا ہو, تو اس خاتون کو چاہیے کہ اپنے آپ کو مکمل حجاب میں کر لے, بلکہ حجاب کے ساتھ نقاب کی بھی پابندی کرے. میں نے آپ کو قرآنی دلیلیں دے کر بھی سمجھایا تھا, اسی طرح میں نے آپ کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے واقعات بھی رکھے تھے, احادیث سے بھی دلیلیں دے کر آپ کو ہم نے یہ بات بتائی تھی کہ خواتین کو اجنبیوں سے, غیر محرموں سے چہرے کو چھپانا ہے, ہر حال میں گھر سے باہر نقاب پہن کر جانا ہے. آئیے اس نشست میں میں آپ کو عقلی دلیل بھی دوں کہ ہماری عقل آخر کیا کہتی ہے, چہرے کا پردہ ہونا چاہیے کہ نہیں. ناظرین, میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ایک انسان کو دوسرے انسان کی جو چیز سب سے زیادہ متاثر کرتی ہے, مجھے بتائیے وہ کیا ہے؟ ظاہر سی بات ہے آپ کا جواب ہوگا وہ چہرہ ہے, کہ یہی چہرہ انسان کے حسن اور خوبصورتی کا سب سے بڑا مظہر ہے. چہرہ ہی نگاہوں کو کھینچنے والا, چہرہ ہی جذبات کو اپیل کرنے والا, اور اسی طرح خواہشات کا سب سے بڑا ایجنٹ چہرہ ہی ہے. لیکن شاید آپ نے سنا ہو بعض لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ چہرہ کھلا رکھا جا سکتا ہے, ایک خاتون گھر سے باہر کھلے ہوئے چہرے میں جا سکتی ہے, کوئی حرج کی بات نہیں, چاہے مدرسہ ہو, مسجد ہو, مارکیٹ ہو, اسے آزادی ہے. وہ لوگ ایک مثال دیتے ہیں, عقلی دلیل دیتے ہوئے ایک مثال پیش کرتے ہیں, میں اس مثال کا جائزہ لینا چاہتا ہوں. کہتے ہیں کہ اگر ایک گھر میں دو بہنیں ہوں, دونوں اپنی ہائٹ میں سیم ہوں, اسی طرح دبلے پن میں دونوں ایک جیسی ہوں, دونوں کی حسن اور خوبصورتی ایک جیسی ہو, اگر یہ دونوں بہنیں اپنے گھر سے نکل کر کہیں جانے کا ارادہ کریں اور ان کی حیات و شکل یہ ہو کہ ایک بہن ماڈرن لباس پہن لے, اسکرٹ میں ہو, فارمل ڈریس میں نکلے, اور دوسری بہن حجاب میں ہو اور اس کی صرف ہتھیلی اور اس کا چہرہ کھلا رہے, اگر یہ دونوں بہنیں کسی روڈ سے گزرتے ہوئے جا رہی ہوں اور کسی آگے کے نوکڑ پر کوئی منچلا کھڑا ہو جو کسی خاتون کے, کسی عورت کے انتظار میں ہو کہ کوئی آئے میں اسے چھیڑوں, تو بتاؤ کہ اگر یہ دونوں بہنیں اس راستے سے گزرتے ہوئے نکڑ پہ پہنچیں تو وہ منچلا اگر
छेड़ने की जुरत करे तो किसको छेड़ेगा। ये लोग कहते हैं जाहिर सी बात है कि वो बहन जिसने हिजाब नहीं किया हुआ है, जो स्कर्ट में है, उसी को छेड़ेगा, क्योंकि दूसरी बहन तो पूरे हिजाब में है, सिर्फ उसकी हथेली खुली है, सिर्फ उसका चेहरा खुला है, बाकी तो ढका हुआ है। ये अकली दलील के तौर पर पेश करते हैं, लेकिन मैं इसी मिसाल को दूसरे अंदाज में आपके सामने रखता हूँ, ये दलील देने के लिए कि नहीं, चेहरे का पर्दा भी वाजिब है, ज़रूरी है, इसे खोलने का ऑप्शन नहीं है। कैसे? यही दोनों बहनें जो खूबसूरती में एक जैसी हैं, जो डील डोल में एक जैसी हैं, जो दुबलेपन में एक जैसी हैं, या अपने मोटापे में एक जैसी हैं, तमाम चीज़ उनकी मिलती जुलती है। अगर ये दोनों बहनें घर से निकलने का इरादा करें, एक बहन हिजाब पहन ले, अपने हथेली को ढक ले, अपने चेहरे पर निकाब डाल ले, पूरी तरह मुकम्मल हिजाब कर ले, और दूसरी बहन वो भी हिजाब में रहे लेकिन अपनी हथेली को खुला रखे, अपने चेहरे को खोल कर चले, और ये दोनों रास्ते से गुज़रते हुए निकलें। नाज़रीन, मैं आपसे पूछता हूँ, अगर यही दोनों बहनें रास्ते से गुज़रते हुए जा रही हैं, रास्ते के आखिर में जो नुक्कड़ है वहाँ पर मनचला खड़ा है जो किसी खातून को छेड़ना चाहता है, अगर ये दोनों बहनें वहाँ पहुँचें, एक बहन की हालत यह है कि वो मुकम्मल हिजाब में हथेली और चेहरा तक भी छुपा हुआ है, दूसरी बहन हिजाब में तो है लेकिन हथेली खुली है, चेहरा भी खुला हुआ है, भला बताओ इन दोनों में से मनचला किसको छेड़ सकता है? जाहिर सी बात है आपका जवाब यही होगा कि वो बहन जिसकी हथेली खुली है, वो बहन जिसका चेहरा खुला है, जिसकी खूबसूरती वाजे है, मनचला जिसका दीदार कर रहा है और ये समझ रहा है कि शायद ये भी मेरी तरह मनचली है, कि अगर ये मनचली ना होती तो इसने भी अपनी बहन की तरह अपने चेहरे को छुपाया होता, अपनी हथेली का पर्दा किया होता। जाहिर सी बात है उस मनचले की निगाह उसी खातून पर जाएगी जो चेहरा खोल कर चल रही है। क्या ये नकाब डालने की दलील नहीं है? अक्लों का फ़र्क है। नाज़रीन किराम, मैं आपसे अपील करूँगा कि आप इन दलीलों पर गौर करें, अपने घर की ख़वातीन उनकी इज़्ज़त व आबरू को पहचानें, उनकी कीमत को जानें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन मोतियों को किस तरह सीपी में रखने का हुक्म दिया है ताकि कोई मनचला इन पर अपनी निगाह न डाल सके, और अगर इसकी निगाह उठे भी तो शरीफ जादियाँ, हिजाब और निकाब में रहने वालियाँ, उनकी शराफत इसको शर्म दिला दे कि मनचले आखिर इन शरीफ जादियों के पीछे पढ़कर तू अपना कौन सा मकसद पूरा कर सकेगा, तुझे महरूमी हाथ आएगी। अल्लाह ताला हमारे समाज के माशरे के लोगों को सोचने समझने की तौफीक दे, हमारी ख्वातीन को भी इस पर्दे के ताल्लुक से संजीदगी के साथ गौर करने की तौफीक अता फरमाए। नाज़रीन, ज़रा ये बताइए, अगर आपको शादी करनी हो और आप अपने होने वाली बीवी को देखना चाहते हो और देखकर फ़ैसला करना चाहते हो, तो ज़रा बताइए आप क्या देखकर फ़ैसला करेंगे? ज़ाहिर सी बात है कि वो चेहरा है, किसको देखेंगे आप? अगर वो खातून आपको दिखाई जाए इस शक्ल में कि उस खातून का पूरा सरापा तो खुला है, हिजाब उसके ऊपर नहीं है, वो अपने फॉर्मल ड्रेस में है, लेकिन उसका चेहरा छुपा दिया गया, उस पर नकाब डाल दी गई और आपसे कहा गया देख लो ये आपकी होने वाली बीवी है, उसका चेहरा आप नहीं देख सकते, सिर्फ आपने उसका कपड़ा देखा, न चेहरा नज़र आया, जो मज़हर है, जो जज्बात का एजेंट है, ज़रा बताइए कि आप फ़ैसला कर लेंगे हाँ या नहीं में आप जवाब देंगे? आपने तो असल चीज़ देखी ही नहीं। लेकिन अगर आपको वही खातून इस अंदाज़ में दिखाई जाए कि उसके पूरे जिस्म पर हिजाब डाल दिया जाए, कपड़े के ऊपर भी पर्दा हो लेकिन उसका चेहरा खोल दिया जाए, तमाम जिस्म हिजाब में छुपा हुआ लेकिन चेहरा खुला हुआ है, ज़रा बताइए फ़ैसला करने में आपको शायद देर ना लगे, क्या ऐसी सूरत में फ़ैसला करना आपके लिए आसान नहीं होगा? ज़ाहिर सी बात है कि आपने चेहरा देख लिया है, ठीक है अगर पूरा बदन छुपा हुआ है कोई हर्ज की बात नहीं, हमने चेहरा तो देख लिया, अब हम उसके हुस्न और खूबसूरती का जायज़ा ले सकते हैं और हम हाँ या नहीं में जवाब दे सकते हैं, जबकि पहली शक्ल जो थी कि उसमें नकाब डाल दी गई थी,
और उस खातून को जब दिखाया गया था, पेश किया गया, फॉर्मल ड्रेस में तो थी लेकिन अपना चेहरा छुपा कर आई थी, आप थोड़ा भी उसे ना देख सके, आपके लिए जाहिर सी बात है ये इत्मीनान बख्श सूरत हाल नहीं है। हर हाल में आप चाहेंगे कि आपको चेहरा देखने को मिले। नाज़रीन, हमारी अक्ल भी यही कहती है कि चेहरे का नकाब होना चाहिए, क्योंकि यही जज्बात का सबसे बड़ा एजेंट है, और मकसूद भी यही है कि खातून की इज़्ज़त आबरू महफूज हो, हमारा मुआशरा बद अखलाकी, अनारकी और बदकिरदारी से महफूज रहे। हमारी अक्ल क्या कहती है, ख्वातीन को चेहरा छुपाना चाहिए कि नहीं? यकीनन आपको बावर हो गया होगा कि अक्ल सलीम का भी फतवा यही है, खातून को चेहरा छुपाना चाहिए, अजनबियों से पर्दे में रखना चाहिए, इसलिए कि समाज और सोसाइटी को अखलाकी अनारकी से बचाना मकसूद है। लेकिन अगर अपने समाज और मुआशरे को इस अखलाकी इंतशार से रोकना मकसूद ना हो तो नाज़रीन मुझे कहने दीजिए कि चेहरा ही क्यों खुला रहे? फिर क्यों अपना सीना भी खुला रखे, वो अपने बाजू खुले रखे, क्यों अपनी पिंडलियाँ खुली रखे, वो अपने रान को बेलिबास करते हुए दिखाती फिरे? इसलिए कि समाज को बद अखलाकी और बद किरदारी से बचाना मकसूद ही नहीं। लेकिन मैं आपसे पूछता हूँ कि अगर असल मकसद इस समाज और मुआशरे को तूफ़ान बदतमीज़ी से बचाना है, जिनसी बेराह रवि से इस समाज को निजात दिलाना है, जिनसी जज्बात का जो सबसे बड़ा एजेंट है चेहरा, क्या उसे छुपाना ज़रूरी नहीं होना चाहिए? यकीनन इस चेहरे को छुपाया जाना ज़रूरी और लाजमी होना चाहिए, वरना ये कितनी बड़ी बेअक्ली की बात होगी कि हम इस तूफ़ान बदतमीज़ी को रोकने के लिए तमाम छोटे छोटे दरवाज़ों पर तो कुंडियाँ चढ़ा दें, लेकिन इसी बदअखलाकी को हवा देने वाला जो सबसे बड़ा दरवाज़ा है, मेन गेट है चेहरा, उसको खुला हुआ छोड़ दें? ये कैसी लॉजिक है, कहाँ की बेअक्ली है? इसलिए मेरे भाइयों, अगर हमारे सामने ये मकसद है कि हमें घर के साथ घर के बाहर का माहौल भी साफ़ सुथरा रखना है, अपने समाज को बदअखलाकी और अनारकी से बचाना है, बदकिरदारी से दूर रखना है, जिनसी बेराह रवि से समाज के लोगों को निजात दिलानी है, तो हमें जाहिर सी बात है ख्वातीन के चेहरे को छुपाना होगा, इसलिए कि यही जज्बात का सबसे बड़ा एजेंट है, वरना छोटे छोटे दरवाजे और खिड़कियों पर कुंडियां लगाकर हम इस बेराह रवि को नहीं रोक सकते। कुछ भाई हमारे हैं जो कहते हैं कि अरे भाई दलील है, चेहरा खोलने की दलील भी है, कहाँ है? उनका जवाब होता है कि अल्लाह ने सूरह नूर सूरत नंबर 24 के आयत नंबर 31 में फरमाया है, क्या फरमाया है? وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا, ये दलील है उनकी। कहते हैं कि अल्लाह ने ख़वातीन से कहा कि निगाहें पस्त रखो, शर्मगाहों की हिफाजत करो, अपनी जेब व जीनत को ज़ाहिर करती हुई ना फिरो, إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا, हाँ मगर वो जितना ज़ाहिर हो जाए खुद से। तो कहते हैं कि इसकी तफसीर में बहुत सारे उलमा और स्कॉलर्स ने कहा है कि ज़ाहिर होने वाली चीज़ वो हथेली है और चेहरा है, इसलिए इसको खोला जा सकता है, और एक खातून इसे खोलने के लिए बिल्कुल आज़ाद है। मौज़ज़ ख़वातीन इस्लाम, आइए मैं आपको बताऊं कि इसकी सही तफसीर क्या है। जुम्हूर सहाबे किराम, जुम्हूर सहाबियात, जुम्हूर उलमा और स्कॉलर्स ऑफ इस्लाम की राय ये है कि इल्ला मा ज़हरा मिन्हा से मुराद ज़ीनत ज़ाहिरा है, कि एक खातून अपना कपड़ा पहने, उसके ऊपर हिजाब पहने, निकाब पहने, लेकिन उस हिजाब और निकाब के ऊपर से भी जो ज़ीनत ज़ाहिर हो जाए तो अल्लाह ताला उस पर इन बंदियों की गिरफ्त नहीं करेगा, उसके लिए छूट है। ना ये कि वो अपनी हथेलियाँ खोल कर फिरें, अपने चेहरे को खोल कर दिखाती फिरें, नहीं, इसकी कतान इजाज़त नहीं है, बल्कि इससे मुराद ज़ीनत ज़ाहिरा है, जो ख़वातीन के कपड़ों से आज खुद ज़ाहिर हो जाए जिसको वो ज़ाहिर करना चाहती न हो। अलबत्ता यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि कुछ इस्तिस्नाआत हैं, एक्सेप्शंस कहा जाता है ना, कि हर कायदे और क़ानून का कोई ना कोई एक्सेप्शन होता है। अजनबी लोग, गैर महरम लोग ख़वातीन को न देख सकते हैं न छू सकते हैं,
लेकिन महरमों के साथ मामला कुछ और है। जो लोग ख्वातीन के महरम हैं वो उनकी हथेली, उनका चेहरा वो देख सकते हैं। इसी तरह महरमों को इस बात की भी इजाज़त है कि वो अपनी ख्वातीन को हाथ भी लगा सकते हैं। जैसे कोई भाई अपनी बहन को सवारी पर चढ़ाते वक्त, सवारी से उतारते वक्त हाथ लगा सकता है, उसे सवारी पर चढ़ा सकता है अपनी बहन को, वो अपनी बहन को सवारी से पकड़कर उतार सकता है, इसकी इजाज़त है। इसी तरह एक बाप अपनी बेटी को बोसा दे सकता है, एक बाप अपनी बेटी को गले लगा सकता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि जब आप सफ़र पे जाते थे और सफ़र से वापस होते थे तो अपनी बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को गले से लगाते और उनके सर का बोसा देते थे। इसी तरह हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जब कभी सफ़र पे जाते और वापस आते तो अपनी बेटी आयशा को गले लगा कर उनके सर का बोसा देते थे। इस तरह से महरमों के लिए इतनी चीज़ की गुंजाइश है और इजाज़त है, जबकि गैर महरम को इस बात की कतान इजाज़त नहीं है कि वो किसी गैर महरम अजनबी खातून को टच करे। अगर सूरत हाल ये हो जाए कि कोई हादसा हो जाए, किसी गांव घर में आग लग जाए, इत्तेफाक से ख्वातीन उसमें फंस जाएं, आप हट्टे कट्टे नौजवान हो, आप ये समझते हो कि अगर मैं कोशिश करूं तो इस घर के अंदर मौजूद फंसे हुए बहुत सारे लोगों को निकाल सकता हूं। आप गए, आपने देखा कि मर्द तो भाग कर आ गए हैं लेकिन बच्चे और ख्वातीन वहाँ पर हैं। ऐसे में अगर आप उन ख्वातीन को पकड़ कर उन्हें उस आग वाली जगह से बहफाजत निकाल सकते हो कि आप ही हो, कोई महरम वहाँ मौजूद ही नहीं है उनका, आप ही उनको नजात दिला सकते हो, उनके नजात की कोशिश कर सकते हो, तो आपके लिए इजाज़त है कि उस अजनबी औरत को आप अच्छी तरह बहफाजत बाहर ले आओ। इसी तरह कोई गाड़ी पलट जाए, टकरा जाएं आपस में गाड़ियाँ, पता चला बहुत सारे मर्द वहीं बहुत सारी ख्वातीन भी थीं उसमें, कुछ लोग ज़ख्मी हैं, कराह रहे हैं, उन्हें फ़र्स्ट एड की ज़रूरत है, कुछ लोग ऐसे हैं जिनको अगर हॉस्पिटल नहीं ले जाया गया तो दम तोड़ देंगे। इत्तेफाक से आप उस जाए हादसा पर मौजूद थे लेकिन आप उन ख्वातीन के लिए अजनबी हो, गैर महरम हो, पर सूरत हाल ये है कि जितने महरम मर्द उस गाड़ी, उस फोर व्हीलर में उन ख्वातीन के साथ थे, उनके अपने रिश्तेदार, वो सब के सब ज़ख्मी हैं, कराह रहे हैं, चिल्ला रहे हैं। ऐसे में ऐ मेरे भाई, आपको इजाज़त है, भले आप अजनबी हो, गैर महरम हो, कि आप उनको ले जा कर के उठा कर हॉस्पिटल पहुंचाओ। ज़रूरत पर आप उन ख्वातीन को भी पकड़ सकते हो, उन्हें गोद में उठाकर अगर आप हॉस्पिटल ले जा सकते हो, किसी वैन का इंतज़ाम कर सकते हो, बिल्कुल आपको इजाज़त है कि ऐसे में खिदमत खल्क के जज्बे से नेक नियति के साथ उन ख्वातीन को ना सिर्फ पकड़ो बल्कि आप गोद भी उठाकर उन्हें हॉस्पिटल पहुँचा सकते हो। इसी तरह अगर सूरत हाल ये हो जाए कि कोई खातून किसी तालाब में है और डूबने लगी, तालाब में खातून डूब रही है, औरत है, आपके लिए अजनबी है, आप उस रास्ते से गुजर रहे हो, आपने देखा कि तालाब में खातून डूब रही है, बचाने वाला कोई नहीं, अगर है कोई तो सिर्फ आप हो, आपकी निगाह वहाँ तक पहुँच रही है, वरना उसकी आवाज़ किसी और तक नहीं जा रही, ना किसी और की निगाह उस तक पहुँच रही। अगर आप तैरना जानते हो, अगर आप उस खातून की मदद कर सकते हो, आप उसे डूबने से बचा सकते हो, हालांकि आप अजनबी हो, आप गैर महरम हो उसके लिए, फिर भी आपको इस्लाम ने इजाज़त दी है, एक्सेप्शनल केस है ये, आप जाओ तालाब में कूदो, उस खातून को पकड़ो और जिस तरह भी आप उसको साहिल पर लगा सकते हो, ला सकते हो, उसे निजात दिला सकते हो, उसे निकाल कर लाओ। एक्सेप्शनल केसेस हैं लेकिन इस पर कानून नहीं बनाया जा सकता है, हमेशा इस्तिस्नात रहा करती हैं, और ऐसे केसेस हो जाएँ तो अजनबियों को इजाज़त होती है कि वो ख्वातीन को इस किस्म के हालात में उन्हें निजात देने की कोशिश करें, और अगर उसमें ख्वातीन को टच करने की भी ज़रूरत पड़े तो भी टच कर सकते हैं। इसी तरह एक अजनबी खातून को देख भी सकता है, कब? मिसाल के तौर पर आप एक नौजवान हो, आपको शादी करनी है, आपका रिश्ता जहाँ पर लगा आप उस खातून को चाहते हो कि शादी से पहले देख लो ताकि आपको इत्मीनान हो जाए और शादी के बाद किसी किस्म की सूरत हाल पेश ना आए कि आप और उनमें अनबन हो जाए। आपने घर वालों से मुतालबा किया, मुझे अपनी होने वाली बीवी को देखना है, हालांकि वो खातून आपके लिए अजनबी है,
अभी आप रिश्ते में नहीं जुड़े, लेकिन इस्लाम ने आपको इजाज़त दी है, जाओ उनके घर जाओ और उस खातून को उनके माँ बाप की मौजूदगी में, उनके महरमों की मौजूदगी में देख लो, उनके चेहरे को देख लो, उनकी हथेली को देख लो। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बेटी उम्मे कुलसूम को पैगाम भेजा शादी के लिए, तो उनको देखने गए। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा शादी से पहले। इसी तरह एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते हैं और कहते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने फ़लाँ अंसारी खातून को पैगाम निकाह भेजा है। आपने कहा, क्या देख लिया है, क्या जाकर देख लिया है? कहा, नहीं। कहा, जाओ देख लो, क्योंकि अंसार के औरतों की आँखों में कुछ हुआ करता है, जाओ देख करके आ जाओ। इससे पता चलता है कि एक इंसान जो भले उस खातून के लिए अजनबी है, लेकिन वो शादी करना चाहता है, तो अपनी होने वाली बीवी को निकाह से पहले देख सकता है। ये कुछ एक्सेप्शनल केसेस हैं शरीयत में जिसकी इजाज़त है, वरना आम हालात में एक खातून को पर्दा करना है, मुकम्मल पर्दा, हिजाब के साथ निकाब भी। वक्त हो गया है, इसलिए मैं इजाज़त चाहूँगा। इंशाल्लाह अगले एपिसोड में मैं फिर आपके सामने हाजिर होऊंगा और हमारी ये दिलचस्प गुफ्तगू चलती रहेगी। तब तक के लिए इंतज़ार कीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।